राम राम दोस्तों, गुड इवनिंग। जय हनुमान दोस्तों। वैसे आज फिर से बारिश कैंपिंग होगा क्या? आज तो थोड़ा डाउट लग रहा है भाई मुझे। वैसे झील के पास कैंपिंग किए हुए कितना दिन हो गए थे? देखो, काफी दिन हो गए थे भाई। झील के पास तो आ गए हो भाई। मछली कब पकड़ रहे हो? मछली पकड़ने के लिए याद दिलाना था ना, वो फिशिंग नेट लाने के लिए। अब ज्यादा तो है नहीं, बोलो तैर के पकड़ोगे तो जाओ नदी के अंदर, तैरोगे क्या? मैं कहाँ तैर सकता हूँ भाई। वैसे पिछले वीडियो का बारिश कैसा लगा भाई? गजब था। अब होगा। भाई आज तो ये भी है, किसी को सर में दे मार सकते हो, जानवर आ जाएगा तो। यहाँ जानवर आएगा क्या भाई इतना सर्विस जगह पे? कह रहे इतना वो देख रहे हो कि नहीं, जंगल, वो जंगल में से आ गए तो। वैसे ये सर में दे मारने के लिए नहीं, खाना बनाने के लिए ले आया हूँ भाई। एक मिनट मुझे दो भाई, मैं तेरा सर्कस दिखाऊंगा आज भी, देखोगे? ये देखो, मैं भी आज सर्कस दिखाऊंगा भाई। दिखा दो भाई। ऊपर उधर दिखाओ, उधर कहा? ऐसे जानते हो बर्तन क्यों निकाल रहा हूँ पहले? क्यों निकल रहे हो भाई? स्टार्टिंग में एक काम करना है जो अभी से भूख लग रहा है ना। नहीं, अभी से तो भूख नहीं, लेकिन जो आइटम बनाना है उसके लिए अभी से तैयारियां नहीं करेंगे तो रात के 3 बज जाएंगे खाने के लिए। पकाना है भाई अच्छे से, तो उसको अच्छे से पकाने के लिए अभी से मैरिनेट करना होगा, समझ रहे हो क्या? चिकन विकन नहीं है, मैरिनेट नहीं करना, सिर्फ भिगोना है। इतने दिनों बाद पानी के सामने बैठ के है, एकदम रिलैक्सिंग। ये देखो, सुहाना का चिकन ग्रेवी मिक्स। ये देख के कुछ लग रहा है क्या तुमको? हाँ, मुंह में तो थोड़ा थोड़ा पानी भी आ रहा है ये देख के। पानी को थोड़ा कंट्रोल करो। आइटम लेकिन वो नहीं है, आइटम है ये। क्या भाई ये? राजमा है भैया। राजमा? तो राजमा बनाने के लिए सबसे पहले राजमा को भिगोना पड़ता है। अभी से भिगाएंगे तो ही रात को डिनर बनेगा। सच में क्या? हैं? राजमा में काफी प्रोटीन होते हैं, मैंने सुना था। प्रोटीन बोले क्या होता है भाई? प्रोटीन बोले क्या होता है? वो प्रोटीन होता है ना, एक कुछ होता है ना प्रोटीन। अब मैं कैसे समझा? भूल जाओ यार। प्रोटीन नामक एक चीज है, उसको खा लेना, इतना समझ लो, ठीक है? अब उसकी खाल निकालने की जरूरत नहीं। ऑपरेशन और किस दिन करेंगे, ऑपरेशन प्रोटीन। चलो भाई, पानी थोड़ा पी लेते हैं फिलहाल। हाँ, बोतल सही है तो? होटल तो सही है भाई। फ्लिपकार्ट में लिया था। आप फ्लिपकार्ट में लिया था? प्रमोशन करना चाहते हो? आप प्रमोशन कर। कितना प्रमोशन करोगे भाई? क्या करे भाई, घर चलाने के लिए प्रमोशन करना पड़ता है। एक दिन मैं सोच रहा हूँ इस बोतल को पानी में डुबा दूंगा। वो किस लिए? इतने प्रमोशन करते हो भाई।
बढ़िया राजमा है भाई, है ना? पूरा सॉलिड भाई। दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम, ऐसे मैंने सुना था। कहाँ पे लिखा है? नाम खोजो तो थोड़ा। राजमा पे भी नाम लिखा होता है क्या? ये खाने वाला चीज में कहाँ नाम लिखा होता है? हो जाएगा ये भीगने से बोतर जाता है ना। अच्छा, मोटा हो जाएगा बोल रहे हो? हाँ। तो भैया पहला पड़ाव तो हमने पार कर लिया। अब रहा जो रात को कुकिंग करने के लिए। देखो ये तो थोड़ा मतलब क्या खुले वाला एरिया है, यहाँ पे बड़े बड़े पत्थर है नहीं, हवा चलने की वजह से गैस में कुकिंग भी कर सकते हैं नहीं, काफ़ी हवा होगा ना। तो राजमा को प्रेशर कुकर में पकाना है, इसलिए प्रेशर कुकर भी लाए हैं। तो प्रेशर कुकर में कुकिंग करने के लिए कुछ हेवी फायर का बंदोबस्त करना पड़ेगा, उसके लिए हेवी चूल्हा भी चाहिए। तो मैं क्या सोच रहा हूँ, एक देसी वाला चूल्हा बनाते हैं, जुगाड़ वाला चूल्हा। मिट्टी खोद के मिट्टी वाला एक चूल्हा जुगाड़ करेंगे, ठीक है? उसके लिए इसका इस्तेमाल करेंगे। तो मेरे ख्याल से यहाँ से खुदाई करके इस एरिया में चूल्हा बनाएंगे, ताकि हवा कंटिन्यूसली ना इस तरफ से ही चल रही है। जो आग का भी अगर वो जो राख होगा हवा से उड़ के जाएगा भी तो इधर जाएगा, टेंट की ओर नहीं जाएगा। और यहाँ थोड़ा ढलान भी है, लकड़ियाँ बाद में देने के लिए भी आसानी होगा। और सॉफ्ट मिट्टी भी है, खुद जाएगा लगता है। आराम से हो रहा है, देखो हो रहा है ना। हो रहा है तो हो रहा है। आज पहले कभी बनाया था ना? नहीं, पहले बहुत पहले ट्राई किया था, लेकिन आज ये दूसरी बार होगा। हालांकि एसएमआर कैंपिंग में किया था, हाँ। यहाँ पे तो नहीं। बेटा का देखो भाई हुआ कि नहीं। अब तो हो जाएगा। यहाँ पे इसे रख के पका सकते हैं। हालांकि इस तरफ थोड़ा दो तो ये थोड़ा और निकालना पड़ेगा, क्योंकि लकड़ियाँ ऐसे डालेंगे ढलान हो जाएगा। ऐसे लकड़ी रहेंगे तो क्या होगा, आग पकड़ते पकड़ते लकड़ी ऐसे जल्दी जल जाएगा ऊपर। तो लकड़ी सीधा रहना चाहिए, सीधा रहेगा तो फ्यूल धीरे धीरे खर्च होगा। लकड़ी ऐसे रहेगा तो फटाक से फ्यूल खर्च होगा। तो इसको थोड़ा सा यहाँ से और प्लेन कर देते हैं। इसको आज इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि एक बड़ा सा लकड़ी मिला है। जानते ही ये क्या है? ये है बोरियल 24 फोल्डिंग वाला 100 आगावा कंपनी का। इसके बारे में भी मुझे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि मैंने ये कहाँ से लिया, कैसे परचेज किया। तो बता दूँ, ये इंडिया में उस टाइम में अवेलेबल नहीं था, अभी शायद अवेलेबल हो, लेकिन इस ब्रांड से नहीं, कोई और ब्रांड से ऐसे फोल्डिंग 100 करके आप सर्च कर सकते हैं अमेजोन से, या फिर मुझे मिलेगा तो मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में या फिर पिन कमेंट में। तो छोटा वाला भी आता है, ये 24 मतलब 24 इंचेस का बोरियल 24। और एक आता है शायद 18 या 16 मतलब 16 इंचेस का, इससे थोड़ा छोटा होगा। तो मुझे थोड़ा उस टाइम में आइडिया नहीं हुआ, नहीं तो मैं भी छोटा वाला ही लाता। ये देखिए लिखा है ना, बोरियल 24 एगावा कंपनी का। तो अगर आप ऐसे फ्यूचर में लेना प्लानिंग करते हैं तो मैं रेकमेंड करूंगा इससे छोटा वाला, मतलब मीडियम साइज़ का ही लीजिए, या फिर उससे अगर पॉसिबल होता है तो और भी इतना एक साइज़ आता है शायद 12 इंच का, वो लेंगे तो और भी बेहतर है। मतलब पोर्टेबिलिटी रहेगा, कहीं पर भी उठा के लेके जा सकते हैं ईजिली। वहाँ पे भी एक लकड़ी है लगता है, वो क्या है? पानी में बहते हुए है क्या? लगता है किसी फर्नीचर का है। हाँ। पानी में बहते हुए आ गया है, ऐसे बढ़िया है, काम हो जाएगा। वो भी देखो, अरे भाई इधर तो एक नाव भी है।
हाँ है भाई। लकड़ी भी मिल गया देखो। लगता है किसी मछुआरा के लगता है भाई, मछुआरों की ही है, क्योंकि वहाँ पे जाला भी है देखो। हाँ बैठ के देखेंगे क्या, डूबेगा तो नहीं? नहीं, थोड़ा साइड में जाएंगे। रस्सी बांधा है भाई। हाँ रस्सी बांधा, हाँ तो फिर ठीक है। नहीं तो पता चला बहते हुए चले जाएंगे, ये बड़ा सा नाव चलाने में नहीं आता देखो। धीरे देखो भाई, एकदम स्लोली जा रहा हूँ मैं भी। नहीं तो बहता हुआ चला जाएगा। अरे चप्पू भी है इसके अंदर। चप्पू है? लेकिन हम नहीं जाएंगे भाई। नहीं भाई, एक्सपीरियंस नहीं है ना। बाप रे, देसी नाव है भाई, देसी नाव। जा रहा है तो ये हो रहा है। बढ़िया हो रहा है। नहीं जाएगा, रस्सी से बांधा हुआ है ना। हाँ, तो देसी नाव में बैठ के कैसा लग रहा है? मस्त भाई। इधर एक चप्पू भी है, लेकिन ये चप्पू भी टूटा हुआ है। हल्का ये भी है भाई। थोड़ा ऐसे उठा के देखो तो। थोड़ा तो लाइट वेट तो थोड़ा है। नहीं तो मैं भी चलाना नहीं जानता। जैसे गधा की तरह पकड़ो। वैसे ये टूट गया है इधर से। हाँ, ये तो क्रिकेट बैट के जैसा है भाई। छक्का मारोगे क्या? बॉल थोड़ा डालो ना। कभी क्रिकेट खेला यही नहीं। क्रिकेट का गुरु था भाई मैं। ऐसे छक्के चौके और स्क्वायर कट लगाया करता था। रख देंगे भाई। चलो तो भाई। पता चला मसारा मालिक आ जाएगा, हमारा स्क्वायर कट कर देगा इधर। सही बोला भाई, चलो। निकलते अच्छा हैं। लगा। ऐसे ही बोला भाई। हमारा आग पकड़ने के काम आएगा। बढ़िया काम आएगा। केकड़ों के पैर देखो भाई, इनके बॉडी किधर गए? पोस्टमार्टम के लिए गए हैं क्या? उनका घर भाई ये। अंदर है क्या? पकड़ेंगे क्या? तो यहाँ पे ही खड़े रहते हैं, पानी सूख गया ना इसलिए। खाएंगे क्या केकड़े पकड़ के? आज कैंसिल कर देते हैं बोलते हो। ये देखो भाई, अभी फिसलते सीधा नाव के साथ पानी में जाते तुम। बच गए भाई, बच गए। फिसलन भरा है भाई, ज्यादा एड्स में मत जाया करो। यहाँ पे बहुत चिकनाई है ना, पानी अभी अभी सूखा है समर के टाइम में। नहीं तो पानी आमतौर पे चढ़ चढ़ के जहाँ पे टेंट लगा है वो सब भी डूबा ही रहता है। वो एड्ज देखो पहाड़ी के ऊपर, वो एड्ज, ये एड्ज में रहता है पानी हमेशा। ये क्योंकि समर है इसीलिए यहाँ इतने नीचे तक अभी फिलहाल आया है। ये तो इस बार भी देखो पता चलेगा। वो देखो, वो हाइट में पानी जाता है, देख रहे हो? हाँ, कितना हाइट है वो, देखो। एक 2 मंजिला बिल्डिंग जैसा हाइट है कि नहीं, ये वाला हाइट। वो एड्ज तक पानी जाता है, मतलब वो पेड़ का बीचों बीच जाता है पानी। हाँ, वो पेड़ के जड़ देख रहे हो ना, उस तक जाता है पानी। मतलब सोचो हम अभी कितने गहराई में है अभी फिलहाल। काफी पेड़ भी है भाई, बहुत सारे पेड़ है है ना। सुंदर है। तो थोड़ा क्या भालू वालू रटा मारोगे फिर से? कह नहीं सकते भाई, पीछे जंगल है ना। ये छोटे से जंगल में भालू रहेगा, डाउट ही लग रहा है मुझे। आज रटा नहीं मारना है बोल रहे हो क्या? नहीं, भालू रहते तो वो देखो भाई, बड़े बड़े पहाड़ वहाँ पर रहेंगे लगता है। और वो पहाड़ी वाले जंगल में, वो पहाड़ी वाला वहाँ मतलब रहेंगे भाई। ये पहाड़ तो नहीं, वो पीछे वाला, वो दूर पहाड़, ये वहाँ पे हो सकते हैं। ये तो पूरा टकला पहाड़ है। ये टकला पला पहाड़ है, दिख रहा है यहाँ से, कुछ भी नहीं लगता। भालू यहाँ पे रह के क्या करेगा? मछली खाएगा यहाँ पर रह के। हाँ मछली खा सकता है, सही बोला। हाँ। मछली खा सकता है, और कुछ नहीं खाने को नहीं मिलेगा। थोड़ा इजी हो जाएगा।
मोटा भी डाल देते हैं, उसके साथ छोटे छोटे भी डाल देंगे। ऊपर से थोड़ा थोड़ा ऐसे डाल देंगे। काफी देर से ये राजमा भीग रहा था। अभी बहुत हद तक तो हो जाना चाहिए। ओह, आराम से बढ़िया हो जाएगा। तो ज़्यादा नहीं, एक 4 या 5 सीटी बजने तक इसको प्रेशर में कुक कर लेते हैं, क्योंकि जो बचा कुचा पानी भी रहेगा ना, वो भी भूनते वक्त जाएगा, ग्रेवी बन जाएगा। रख दे रहा हूँ अभी। कीड़े मकोड़े मक्खियाँ बहुत घूम रहे हैं, इसीलिए फिर से दोबारा से लाइट पूरा बंद कर देना पड़ा। हवा जब बीच में चल रही है तब उड़ के तो चले जाते हैं, लेकिन हवा जब थम जाती है चले आते हैं। देखो भाई, क्या है ये? क्या है भाई ये? मुझे भी नहीं पता, मेरे लिए भी सरप्राइज है। ओहो, ये तो केक जैसे लग रहा है भाई। केक जैसा नहीं भाई, ये केक ही है। वो क्या है, आज मेरा बर्थडे था तो मतलब है। मुझे पहले क्यों नहीं बताया भाई? मुझे भी कहाँ पता था। तुम तो फुल चुपारस्तम निकले। नहीं भाई, मुझे भी नहीं पता था। ये एक्चुअली क्या हुआ, भाभी जी ने लाया था भाई। हाँ, अभी सोचा भाई, हाँ कैंपिंग कर करके तुम्हारा बर्थडे सेलिब्रिटी शादी सब भूल जाते हो लगता है। हाँ, मुझे कुछ याद ही नहीं रहता इस सब की चीज़ों के बारे में। कैंपिंग में लगा हुआ रहता हूँ। वीडियो एडिटिंग करो, फिल्मिंग करो। वही जाके लेके आई घरवाली। जाके मार्केट से केक लेके आने के बाद बर्थडे विश किया, तो मुझे पता नहीं था। अभी आपके सामने ही खोल रहा हूँ ये केक का पैकेट। कैसा केक, क्या केक, कुछ मुझे भी नहीं मालूम था, अभी देख रहा हूँ मैं। तो मैंने सोचा चलो सबके साथ सेलिब्रेट किया जाए, है ना। हाँ। मैं तो वैसे सेलिब्रेट नहीं करता अपना बर्थडे, ऐसे केक काट के ये सब सेलिब्रेट नहीं करता, इसीलिए ज़्यादा याद नहीं रहता। घर का सेलिब्रेट करता हूँ, मतलब बच्चों का हो गया, वाइफ का हो गया, ऐसे करता हूँ। लेकिन खुद का बर्थडे मैं कभी सेलिब्रेट नहीं करता, इसीलिए ही मुझे याद नहीं था। और केक वेक के बारे में भी मुझे ध्यान नहीं रहा, इसलिए क्योंकि अभी उन्होंने याद दिला दिया और केक भी लेके आ गए थे। मैंने सोचा चलो अगर सेलिब्रेट करना ही है सबके साथ कर लेते हैं, बाकी यहाँ पे कट करने के बाद घर के लेके जाएंगे, घर में भी खिला देंगे, है ना। सही कहा भाई। अच्छा, तो ऐसा है केक। यहाँ पे ब्लू कलर में नाम लिखा है भाई, शांतनु। देखो, हाँ डिजाइन तो बढ़िया है। ठीक है, कट करूँ? हाँ ठीक है भाई। नाम को रहने देते हैं, ये साइड से ही कट कर लेता हूँ भाई। हैप्पी बर्थडे टू यू। हाय, गाना भी गा दे। कैसे बोलते हैं ना, कैसे बोलते हैं? ऐसे ही कुछ बोलते हैं भाई। डिजाइन अच्छा है ना? डिजाइन फुल अच्छा है भाई। ये बढ़िया है, खुशबू भी जबरदस्त है, चॉकलेट वाला फ्लेवर है केक। हाँ, एकदम चॉकलेट फ्लेवर का। ये चॉकलेट फ्लेवर मुझे पसंद भी है। सदा सुहागन रहे। हाँ, सदा सुहागन रहे। तुम भी सदा सुहागन रहो। केक का फ्लेवर कैसा है बोलो? केक का फ्लेवर बढ़िया अच्छा है भाई। अच्छा है तो? चॉकलेट फ्लेवर अच्छा लग रहा है तो? हाँ। और कीड़ा मकोड़ा का फ्लेवर? वो भी अच्छा है भाई, मिला के खाने से। बढ़िया लग रहा है क्या? नहीं भाई, लाइट तो बंद कर दिया है, फिर भी चले आ रहे हैं देखो। धुआं भी, वो चूल्हा का हमारा धुआं यहाँ आ रहा है तो थोड़ा थोड़ा भाग रहे हैं। ये भी अच्छा हुआ, धुआं इस तरफ आ रहा है। हम्म। बहुत तंग कर रहे थे भाई। हो रहा है तो बढ़िया। मस्त हो रहा है भाई, काफी गर्म आ रहा है। देसी बुशक्राफ्ट वाला जुगाड़ वाला चूल्हा। अच्छा लगा तो
बुशक्राफ्ट हो गया भाई ये तो। हाँ बुशक्राफ्ट तो हो गया भैया तो मस्त। ये पानी में बहते हुए ये लकड़ी भी चले गया था लगता है। हाँ तो सिंहासन बना के ऐसे बैठ लेंगे बोल रहे हो क्या? हाँ बैठ जाओ। आग के पास बैठ के भी अच्छा लग रहा है क्योंकि ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है, खास करके ये पानी होते हुए और भी ठंड। पानी से मतलब क्या सट के पूरा हवा चल रही है ना। समर के मौसम में ऐसे ठंड कभी सोचा था? नहीं भाई। मई के महीना, आज 15 तारीख है जब ये वीडियो बना रहे हैं, और इतनी ठंड देखो। मई 15 में है हमारे यहाँ पर इतनी ठंड ऐसे कब महसूस हुआ था? शायद 20 साल पहले। 20 साल पहले हमारे एरिया में, मतलब ये जो पहाड़ी इलाका कोरापुट डिस्ट्रिक्ट, एक साल में मतलब जो 12 महीने से 6 महीने सिर्फ बारिश ही बारिश होती थी यहाँ पर। लेकिन आजकल जंगल पेड़ पौधे सब काट देते हैं, इसकी वजह से बारिश कम होगी। नहीं तो बचपन में याद है ना 2002-2003 में कैसे बारिश हुआ करता था। 1 महीने तक सूरज के किरण नहीं दिख रहा था। किरण सूरज देख नहीं पाएंगे आप। 1 महीने 2 महीने ऐसे लगातार बारिश। अगर उस टाइम हम कैंपिंग कर लेते तो लगातार सिर्फ बारिश कैंपिंग ही करते हम। तो उस टाइम में ऐसे फील हुआ करता था। इतने दिनों बाद, हालांकि आज बारिश तो नहीं है लेकिन क्लाउडी मौसम है अभी लगातार। बहुत मतलब पूरा मई के महीने में बहुत दिन ऐसे क्लाउडी ही जाता है, बारिश नहीं तो ठंड तो रहता ही है। तो ऐसे मौसम में, समर के मौसम में ठंड पाना नामुमकिन ऑलमोस्ट। हर जगह पे जितना मैं कमेंट पढ़ता हूँ, चाहे दिल्ली मुंबई हो गया, झारखंड, हर जगह से मुझे कमेंट्स आते हैं। इवन हमारा भी स्टेट कैपिटल भुवनेश्वर देख लो, 40 डिग्री 45 डिग्री, यहाँ पर टेम्परेचर 20 डिग्री 19 डिग्री ऐसे रात को। मैं तो रात में कम्बल ओढ़ के सो रहा हूँ भाई। ये तो आमतौर पे हर जगह पर, बाकी जगहों पर एसी की ज़रूरत पड़ती होगी देखो, यहाँ पर नहीं। आग के पास बैठने से अच्छा भी लग रहा है ना? बढ़िया लग रहा है भाई। तो अभी कुछ देर आग के पास ही स्पेंड करेंगे, जब तक कम से कम ये सीटी ना नहीं देता तब तक प्रेशर कुकर। हाँ खोल के देखता हूँ भाई। हाँ गला क्या? देखो भाई हो गया लगता है। निकाल के देखेंगे गला कि नहीं। गल गया देखो, पिचक जा रहा है ना, इसका मतलब गल गया। चलो चावल भी बना लेंगे इसी आग में ही। ये भुनना वगैरह वहाँ पे गैस में करेंगे। छोटा दिख रहा होगा चावल, छोटे छोटे चावल। एक्चुअली मिनी मोगरा करके एक आता है, ये वो वाला चावल है। मिनी मोगरा चावल ये भी फ्लिपकार्ट से लिया था भाई। एकदम सही कहा भाई, ये भी फ्लिपकार्ट से ही लिया था। एकदम सीधे से देखो देखो, पानी के पास भी कह रहा था ना जानवर है। लाइट डालने के बाद बंद हो गया देखो आवाज। पानी पीने के लिए आए थे लगता है ना? हाँ पानी पीने आते हैं भाई रात में। हाँ बहुत कीड़े हो रहे हैं यहाँ पे।
तंग कर रहे हैं। इनका भी एक जुगाड़ किया है, वो भी बहुत ही जल्द में आगे वाले मतलब आने वाले कैंपिंग में दिखाऊंगा। तो वो कारगर साबित होते हैं या नहीं ये तो पता नहीं, इस्तेमाल करने के बाद ही पता चलेगा और आपको अपडेट करूंगा। बाकी हरी मिर्चियाँ जो अभी काटा है तुमने भाई, क्या खुशबू दे रहे हैं ये, ज़बरदस्त, मतलब तीखे वाले डरावने खुशबू। वहाँ चावल हो रहा है तो? हाँ चावल हो रहा है भाई। ज़्यादा नहीं, गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। कलर आ जाएगा, गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तब तक फ्राई करेंगे। देखो तो भाई अब चावल का क्या हुआ, कितना दूर गया ये। अरे हो गया, ये तो खीर बन जाएगा। निकाल दो जल्दी। हो गया। खुशबू भी पूरा जबरदस्त आ रहा है भैया। हाँ ये मिनी मोगरा है तो। बासमती टाइप का है ये क्या? हाँ उसी टाइप का है, मिनी मोगरा बोलते हैं उसको। बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया ना प्याज? हाँ हो गया भाई। खुशबू सूंघ रहे हो प्याज और मिर्चियों की? खुशबू तो पूरा, इन्हें ही खा जाने का मन कर रहा है क्या? हरी मिर्ची और प्याज का खुशबू बहुत अच्छा लगता है। बढ़िया होता है। अब डाल देंगे टमाटर, थोड़ा मशी होने तक पकाएंगे इसको। हालांकि गलाने के लिए मैं नमक डालता, लेकिन जो मसाले डालने वाले उसमें ऑलरेडी नमक है, तो डबल नमक हो जाएगा, फिर नमकीन हो जाएगा। फिर बोलोगे मुझे पानी में कूदना है, इसलिए नहीं डाल रहा हूँ नमक। आज भी बहुत होपफुल था मैं बारिश के लिए, अनफॉर्चुनेटली बारिश नहीं हुई। चलो हमेशा तो बारिश नहीं होगी ना, क्या करेंगे, अपना तो नॉर्मल कैंपिंग जारी रहेगा ना। बारिश का तो हमारा हाथ का काम नहीं है भाई। ये भी सही है, लेकिन हमारे हाथ का एक और काम है। क्या है जानते हो? क्या भाई? मिंत्रा का प्रमोशन है भाई। वो हमारा हाथ का कमाल है भाई। फिलहाल पैर का कमाल दिखाना है। पैरों के लिए वहाँ पे ऑफर चल रहे हैं ना कुछ। हाँ पैरों का कमाल चल रहा है। अच्छा ऑफर क्या चल रहा था भाई कुछ? मिंत्रा का नए नए डिजाइन, नया चप्पल जूता पूरा सस्ते में आजकल मिल रहा है ना। हाँ डिस्काउंट ऑफर चल रहा है भाई, पिक्चर में भी देख ही सकते हो, है ना। नीचे भी हमारा लिंक आता हो ना। हाँ आपका वो क्या है, वो कैंपस, यूएस पोलो, कई सारे ब्रांड्स हैं, जाके आराम से चेकआउट कर सकते हो हमारे लिंक से, है ना। तो प्रमोशन चला सोरा की नहीं सोरा भाई? प्रमोशन खत्म हो गया भाई, कब का, वो तो कब का खत्म हो गया। तो मैं अब जाऊँ? हाँ जाओ भाई, जाओ ना बैठे रहूँगा। जाओ भाई। क्यों, कहाँ जाना है, नहाने जाना है क्या? क्या करने जाओगे बोलो? है थोड़ा ठंडी हवा घूमने के लिए जाऊँगा, इतनी ठंडी ठंडी हवा थोड़ा खाऊंगा। कमाल करता, तुम्हें तो पॉलिटिशियन होना चाहिए भाई। एक मोमेंट पे बोलते हो ठंड लग रही है मुझे, मैं तो कंबल ओढ़ के सोऊंगा, एक मोमेंट पे बोलते हो ठंडी हवा खाना है मुझे। मतलब तुम किस ओर हो, मेरे तरफ हो या उस तरफ हो? अब ये मत कहना मैं तो तुम्हारे तरफ हूँ, वो मूवी जैसा। और थोड़ा चिल मारोगे बोल रहे हो। जाओ भाई चिल मारो, जाओ चिल मारो। जब खाना खत्म हो जाएगा हाँ मैं बुला लूंगा। मेरे लिए 2 प्लेट रख देना, तुम्हारे लिए 1 प्लेट रखना भाई। बच्चा को जाके यहाँ ले दे के 2 ही प्लेट है भाई। ये टमाटर भी मसी हो गया ऑलमोस्ट, और 2-3 मिनट, उसके बाद मसाला डालेंगे। मसाला बिना देरी के मसाले भी डाल लेते हैं। तो आज मसाले में मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ ये सुहाना का चिकन ग्रेवी मसाला। इस मसाले से बनाऊंगा राजमा, देखते हैं अलग तरीके से। ये सारा का सारा तो नहीं डालूंगा, ज़्यादा हो जाएगा। हल्का पानी ऐड करेंगे, भरेंगे अच्छी तरह से। ये तो हो गया भाई, मस्त भुनाई हुआ। अरे भैया, हाँ भाई, तुम्हारा अगर चिल मारना हो गया हो तो थोड़ा कृपा करके डाल दोगे राजमा। हाँ आ रहा हूँ भाई, डालने का कष्ट थोड़ा करो। हो गया भाई, देखो बढ़िया भुन गया ना। इतना भुनाई कर करके भुना मैंने, मसालों की नानी याद आ गई भी उनको। ऐसा भुना मैंने, समझे। दादा याद नहीं आया तो? नहीं, दादा बाद में याद दिलाएंगे। डालो चामच से भी ऐसे टिक थोड़ा कर दो भाई।
इसको तो मुझे थोड़ा दो। हाँ ऐसे कर दूंगा, नहीं तो मिट्टी चलाएगा ना। हाँ हाँ थोड़ा उबल जाए, उसके बाद एक और छोटा सा प्रोसेस है, उसके बाद हो जाएगा तैयार राजमा खाने के लिए। जल्द से अब तो पक जाना चाहिए। हो गया। क्या उबल रहा है भाई? बढ़िया है तो। हाँ मस्त है भाई। इसको डाल देंगे तो बढ़िया काम हो जाएगा। जानते हो क्या है ये? क्या है भाई? कसौटी मोटी, कसूरी मेथी भाई। याद आया? और घुमा घुमा के डाल देना है भाई। हाय हाय हाय, क्या लग रहा है? ग्रेवी भी पूरा मस्त आ रहा है भाई। सॉलिड बन गया है। इसे कहते हैं राजमा चावल के लिए परफेक्ट राजमा, है ना? सही कहा भाई। देखा मिनी मोगरा कैसा है? बढ़िया है भाई चावल। छोटे छोटे हैं, लेकिन छोटा पैकेट बड़ा धमाका बोलते हैं ना, वैसे ही चावल है ये। बहुत टेस्ट आता है। मिनी मोगरा बोलते हैं इसको। मिनी मगरमच्छ नहीं समझ लेना अभी, ठीक है? क्या मगरमच्छ है? सॉरी, राजमा है। मगरमच्छ घुसा दिया भाई तुमने मेरे मुंह में। क्या मगरमच्छ से बोल रहा हूँ? ऐसे छोटे छोटे मगरमच्छ चावल क्या क्या बोल रहे हो? मिनी मोगरा। हाँ मिनी मोगरा, नहीं मिनी मगरमच्छ। ऐसे ही करो भाई। क्या? तुम पैकेट ही चावल सामने में डाल दो भाई। गला तो है बढ़िया से। देखते हैं भाई। बढ़िया गल गया है ना? और चावल के साथ देखते हैं भाई मिनी मगरमच्छ के साथ क्या लग रहा है। सुहाना मसाला का तो क्या ही कहना। हाँ भाई। हाँ हाँ बढ़िया लग रहा है भाई। हॉलीवुड में एकदम हम्म चावल तो और क्या कहना भाई। सच में बढ़िया है, मजा आ गया। सॉलिड भाई। पेट भरती पेट भरती। अब तो मुझे गिर जाना है। सुबह तक हजम नहीं होगा लगता है इतना। सुबह तक मुझे तो लगता है कल रात तक हजम नहीं होगा भाई। पूरा दबा के खाया भाई। हेवी हो गया बहुत। तुम्हें तो और भी थोड़ा हेवी हो गया होगा। मिनी मगरमच्छ जो खा लिए थे। ठीक है, सो जाएंगे। हाँ तो सो जाते हैं भाई। गुड नाइट दोस्तों। गुड नाइट। अंदर वार्म है तो ये क्या? देखेंगे भाई, रात को ठंडी लगेगा तो। वार्म है लेकिन। हाँ सो जाओ। है, सो जाते हैं भाई। गुड नाइट। गुड मॉर्निंग दोस्तों, फिर से घर से। कल तो कैंपिंग से आ गया था, लेकिन कैंपिंग में जो सेलिब्रेट किया था, केक घर में लाया हूँ। घर में भी एक छोटा सा सेलिब्रेशन बनता है ना फैमिली के साथ, है ना? गुड मॉर्निंग। राम राम। हाय बोल। हाय। कैसे हैं आप सब? राम राम। राम राम। राम राम। कैसे हो? बोल कैसे कैसे हो? कैसे हो? इधर इधर। कैसे हो? कैसे हो? बढ़िया हूँ। केक खाएगा? खाएगा केक? खाऊंगा। केक खाएगा? हैप्पी बर्थडे टू यू। हैप्पी बर्थडे टू यू।
क्योंकि मैं अभी कैमरा ऑपरेट कर रहा हूँ इसलिए चम्मच से ही खिलाना पड़ रहा है। थैंक यू। खा लो। वैसे मीठा में ज़्यादा नहीं खाता, तो ऑलरेडी तो काफ़ी देर हो ही चुका है, मतलब वीडियो लंबा हो चुका है। एंड कर ही देते हैं वीडियो को। हो सकता है चार्ज वार्ज करके मुझे फिर से आज निकलना पड़े, बारिश की चांस है तो इसीलिए बारिश के अभी अगर पॉसिबल होता है तो आज भी निकल जाऊंगा। वीडियो कल अपलोड करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय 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 बाय।